छाती में जमा बलगम, सूखी खांसी और गला दर्द 1 दिन में ठीक हो जाएगा। 1 गिलास पानी में आपको थोड़ा सा गुड़ डालना है, धीमी आंच पर रखना है। उसके बाद उसमें रखना है 1 चम्मच इलायची पाउडर, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा काला नमक डाल के उसे अच्छे से मिक्स करना है। धीमी आंच पर 2 मिनट पकाना है। पकने के बाद जब वो ऐसा हो जाएगा तो उसे निकाल कर एक बाउल में सुबह शाम 1-1 चम्मच गर्म पानी से उसे खाना है और आपकी खांसी, जुकाम, गला दर्द सब बिल्कुल ठीक हो जाएगा।